કચ્છના માંડવી તાલુકામાં બાળા ગામમાં જીએસસીએલ કંપની સામે વિરોધ યથાવત છે બાળા ગામના જૈન મહાજને કર્યો ઉગ્ર વિરોધ બાળાની હવામાં કેન્સર મટી જાય એવી લાક્ષણિકતાનો દાવો કર્યો છે કેમિકલ કંપનીને મંજૂરી આપી હોવાને કારણે હવાને ન બગાડવા માટે સરકારને અપીલ કરવામાં આવી જૈન સમાજે મિટિંગ બોલાવીને સહકાર માંગ્યો છે જીવહિંસા હિંસા માટે છેક સુધી લડી લેવાનો નિર્ધાર કર્યો છે

વાતાવરણ મને જોયા કેટલું સરસ બધા હસી ખુશી શું કામ અહિયાં માહોલ જે જગ્યા પર ઓળ નથી ને જ્યાં વસ્તી નથી ત્યાં જઈને તમે કરો ને કંપની અમે ક્યાં ના છે વિકાસ તમને જોયે છે મને બી જોઈએ છે विकास तो होइएच पर अइया नहीं आई एम वेरी प्राउड टू बी इन बाड़ा हमारा गांव इतना एग्रीकल्चरल रैंड और विदाउट एनी पोल्यूशन है इतना इतने लोग यहां आके पूरा गांव यहां इकट्ठा होता है कभी भी फंक्शन होता है तो पूरा गांव आ जाता है बच्चों को लेके आते हैं अगर केमिकल कंपनी अगर हमारे गांव में आ गई तो पूरा हमारा गांव में पोल्यूशन स्टार्ट हो जाएगा केमिकल सब अपने पानी में मिक्स होके फिर पूरा पोल्यूशन फैल जाएगा और आ, हम हम लोग खूब प्राउड है कि नर्मदा कैनल हमारे गांव में आ चुकी है अगर country, अगर केमिकल केमिकल कंट्री, कंपनी अगर आएगी और केमिकल्स मिक्स हो जाएंगे, तो जो लैंड है उसमें भी सब पोल्यूशन हो जाएगा हाउ कैन पीपल जो एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर में फार्मिंग कर रहे हैं उन लोग भी अपना खेती सब उन लोग पोल्यूशन हो जाएगी तो उन लोग नहीं उगा सकेंगे तो उनका बेरोजगार बढ़ जाएगी मैं गांव बाड़ा की बहू हूँ लेकिन आई एम वेरी मच हैप्पी कि मैं ये गांव में हूँ जहाँ पे विपस्यना जैसा है और खेती बाड़ी भी जो आजू बाजू के गांव वालों को भी यहाँ सम्मिलित करती है कि उन लोग को भी प्रोत्साहित करती है कि यहाँ आके खेती बाड़ी में हमको मदद करे जबकि हमारे गाँव में कपास जो कापूस हम बोलते है रुई, तो उसका उत्पादन भी बारह करोड़ जितना है और मूंगफली उसका आठ करोड़ जितना है वैसे ही देखिए हमारे नदी भी इतनी बड़ी है कि हर साल पानी लेवल से बाहर आता है तो आज अगर केमिकल आ जाता है तो हमारे लिए तो नुकसान है लेकिन हमारी जो नेक्स्ट जनरेशन है उनके लिए जो आज एनिमल्स दिख रहे हैं शायद वो भी ना दिखेंगे कि हम लेके आते बच्चों को कि आज गांव में चलो आपको लॉट्स ऑफ काउस गेट जो अगर केमिकल आ जाता है तो हमें नहीं मिलेगा